सो गाइज अभी अपने पास है बजाज पल्सर N160 और इसकी एग्जॉस्ट नोट सुनाने वाला हूँ। कमाल का एग्जॉस्ट मिलता है इसमें, देख लो एग्जॉस्ट कैसा रहने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे ही बाइक स्टार्ट करते हैं कुछ इस तरीके का आने वाला है फील आपको। आगे आ जाइए अविश, इस तरीके का मिलता है। लेकिन जैसे ही मैं थोड़ा सा बूम करता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पर आप तो भाई काफ़ी पावरफुल एग्जॉस्ट है। कैसा रहने वाला है एग्जॉस्ट, MT-15 से बेस्ट है कि नहीं वो हमें कमेंट करके बताएं।